दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हो, मैं अभी सुबह सुबह रावतगंज में मारकुंडी घाटी पे हूँ और यहाँ से क्या प्यारा व्यू आ रहा है भाई मंगलेश्वर महादेव का। पूरा लग ही नहीं रहा कि भाई गर्मी चल रही है, ऐसा लग रहा है एकदम कोहरा हुआ पड़ा उधर साइड। ये आप लोग देख सकते हो पास में ये बांध जो डैम है, ये भी देख सकते हो यहाँ पे। चलो फॉलो करो, लाइक करो, शेयर करो।